एक तोता अपने घर में बैठा था। उसे बहुत जोरों की भूख लगी थी। उसके मन में ख्याल आया, क्यों ना मोमो ही बना लिया जाए। तभी वह मोमो बनाने में लग गया। उसका घर जंगल के किनारे बहुत ही छोटा सा था। मोमो की खुशबू फैलते ही जंगल के उसके साथी तोते झांकने लगे। तोता खुश हुआ, लेकिन जब मोमो तैयार हुए तो कोई भी उन्हें खाने नहीं आया। तोता उदास हो गया और रोने लगा, क्योंकि किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब